कारगिल दिवस म्हूण आज मनयलो गेलो वता आनी 22 वर्सां पयलीं जें ऑपरेशन विजय जालें कारगिला खातीर, तो एक दीस तांच्या बलिदानाचो दीस म्हूण आमी याद करता आनी तांचो विजयाचो दिसूय म्हणून हे दोनूय मेळून आमी तांचो याद करतात. म्हाका मुद्दम सांगन दिसता की आज जे जवानांनी आमच्या खातीर बलिदान केलां आनी जांच्या खातीर आज आमी सामके सेफ आसा म्हणटा, तांची याद ह्याच दिसा न्ही तर आमी प्रत्यक्षान प्रत्येक दिसा तांची याद काडून आमी आमच्या देशा खातीर कितें करूंक शकता. आमी सगळे वचून सिमेर लडूंक शकना, पूण तांचे यादीन आमी आमच्या देशा खातीर नाजाल्यार आमच्या गांवा खातीर कितें करूंक शकता हेंच सपोज आमी केलें जाल्यार म्हाका दिसता तांकां एक बरी बऱ्या पैकी आमी श्रद्धांजली दिवपाक आमकां जातली. म्हाका आज खूब भोगता की आज आमच्या मदीं खुबशे अशे वॉर वेटरन आशिल्ले जे त्या त्या हातून पार्ट घेतला आनी पयलींच्या वॉरांनी पार्ट घेतला आनी ताणें आमकां सांगून दिलें की कशी बलिदान जवानांनी दिल्लें आसा. म्हणजे दोंगरार चडटा आसतना फक्त फातर पडून 50% लोक मेले. हाच्याकून आनी दुर्दैवी गोश्ट अशी नासता. म्हणजे इतले रिस्क घेवन, म्हणजे एक एक ते म्हणटा ते प्रमाणे एक रिस्की ऑपरेशन तांणी हातान घेतलें आनी ताजेर तांणी जैत मेळोवन दिलो. आनी ह्याच खातीर आमी आज आमच्या सगळ्या सगळ्या त्या वीर जवानांक श्रद्धांजली दिता. पाकिस्तान ने जो हमारे कारगिल पहाड़ियों पे अपना कब्जा कर लिया था 15,000 फीट ऊपर, वहाँ पे हमारी सेना ने करीब 60 दिन तक लड़ाई करके वो पहाड़ियों को फिर वापस कब्जा किया. मेन जो उस पहाड़ियों में टाइगर हिल था, उस पर हमारे लेफ्टिनेंट बलवान सिंह ने कब्जा किया है जाके अपनी टीम के साथ और उस बलवान सिंह जी का नाम आज फेमस है, Tiger of the Tiger Hill. उस युद्ध में हमारे 527 जवान मारे गए थे और हज़ारों सैनिक जख्मी हुए थे. उन सब की याद में आज जो वास्को के प्रमुख समाज सेवी हैं दाजी सालकर जी, उन्होंने उन जवानों को श्रद्धांजलि के लिए ये जो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया, मैं दो शब्दों में सिर्फ दाजी सालकर जी के बारे में कहना चाहूँगा कि जितने भी हमारे एक्स सर्विस मैन हैं, चाहे वो गोवा में रहने वाले हैं या जम्मू कश्मीर में रहने वाले हैं, 24/7 हमने जब भी उनको याद किया है, वो हर बार हमारी मदद के लिए अपने सब काम छोड़ के हमेशा आगे आए हैं और हमें प्रोत्साहन देते रहे हैं. हम तहे दिल से ऑल गोवा एक्स की तरफ से उनका शुक्रिया अदा करते हैं और आज जो ये इतना अच्छा प्रोग्राम उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया, उसके लिए हम उनका अभिनंदन करते हैं. आज 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस के उपलक्ष्य में जो आज हमारे समाज सेवी कृष्ण दाजी सालकर जी ने जो गैदरिंग की और हम लोगों को बुलाया, हमारा मान सम्मान किया तथा हमारे साथ साथ उन वीर शहीदों का भी मान और सम्मान बढ़ाया जिन्होंने अपनी आहुति इस देश की रक्षा के लिए दी और 26 जुलाई को सभी पहाड़ियों पर अपना तिरंगा गाड़ के विजय हासिल की. इसके लिए आज हम सभी यहाँ श्रद्धांजलि देने के लिए हुतात्मा चौक पे एकत्रित हुए हैं.